तो ये है दोस्तों शाह मकसूद का एरिया और डिंगा पुल इस जगह का नाम है हज़ारा। तो ये मकामी भाइयों से हमें पता चला कि ये है हज़ारा। इस वक्त हम हज़ारा में मौजूद हैं। डिंगा पुल एरिया है और सामने होटल है जहाँ पे हमने चाय पी ली है। तो हमारे साथ रहिए। अभी चलते हैं, कहाँ पे चलते हैं भाई? अम्ब्रेला वाटरफॉल। सफ़र शुरू करते हैं सीधा इस रोड पे। ये रास्ता हसनबदाल से आए, सीधा सीधा ये मेन रोड है। एबटाबाद, मानसेरा, हरीपुर, हज़ारा और यहाँ सीधा बालाकोट की जानिब जा रहे हैं। हाँ जी अमीर साहब, सफ़र शुरू करें अभी आगे की जानिब। सफ़र शुरू कर रहे हैं हज़ारा में हम, और ये हरीपुर से थोड़ा बाहर निकले हुए हैं। और अभी इंशाअल्लाह सफ़र जारी रहेगा। खोता कबर चढ़ाई पे ब्रेक लगाएंगे। खोता कबर चढ़ाई, ये आगे वाकई नाम है या अपनी तरफ से आपने डाला? ये बहुत पक्का नाम है जी। अच्छा, खोता कबर। खोता कबर, इसका क्या मतलब हुआ? कबर के अंदर खोता है क्या है? नहीं, खोता नहीं। अच्छा, नाम ही है सर। खोता था, इस चढ़ाई पे चढ़ देता और ला देता। ओह शाबाश। वेलकम टू डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद। तो ये जनाब हम दाखिल हो चुके हैं डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद में। अभी भी हमारा सफ़र प्लेन के ऊपर जारी है। तो इस वक्त हम हज़ारा डिस्ट्रिक्ट से गुज़र रहे हैं और ये एरिया है हवेलियाँ, हरीपुर, एबटाबाद, हज़ारा, मानसेरा रोड, जो कि हसनबदाल से हमें मिलाता है। हवेलियाँ सिटी में हम दाखिल हो चुके और आगे सामने फिर पहाड़ी सिलसिला शुरू होने वाला है। एक रास्ता ऊपर की जानिब गया हुआ है जहाँ पे हमने टर्न लिया और एक ये रास्ता नीचे की जानिब गया हुआ है। तो अभी हमें मालूम नहीं है कि कौन सा रास्ता हमने फॉलो करना है। तो अभी जो हमारे गाइड हैं एम खान भाई, अमीर साहब, जब वो आ जाएं तो फिर देखते हैं कि कौन सा रास्ता है जो हमने ज्वाइन करने। अभी हम यहाँ इंतज़ार कर रहे हैं इस जंक्शन के ऊपर। ये आ गए जी हमारे खोए हुए अमीर साहब, जो कि इस नीचे रास्ते पे काफ़ी आगे चले गए थे। तो ये जनाब हमारे अमीर साहब ने बहुत ज़्यादा टाइम ज़ाया कर दिया अमीर साहब का। काफ़ी टाइम यहाँ पर वेस्ट हो गया दोस्तों और अभी सूरज ढलने को है। अभी चलें जी यहाँ से। अमीर साहब गुम नहीं होने, अमीर साहब साथ रहना। अमीर साहब इस वक्त हम हवेलियाँ से गुज़र रहे हैं और ऊपर की जानिब सफ़र एक बार फिर शुरू हो चुका है। हवेलियाँ से हम गुज़र रहे हैं और यहाँ ट्रेन की पटरी भी बिछी हुई है जो कि काफ़ी पुरानी हो चुकी है। अभी शायद ही ट्रेन गुज़रती हो, क्योंकि आगे आप देख ही सकते हैं पटरी यहाँ आके ज़मीन में सारी दब गई है। यहाँ गायें वगैरह चल रही हैं। ये है जनाब बस्ती अब्दुल हाई। ये साथ साथ में नीचे दरिया बह रहा है। बस्ती शरफ अफजल खान, महल्ला खान खेल। دیدن کولی نشم خوب می زنگ وینا دیدن
गए। मेरा ड्राइवर शायद वापस आ रहा है। कोट जैकेट वगैरह निकाल के पहन लेते हैं। सर्दी हो गई है, शाम ढल रही है। इस वक्त गुरूब आफ्ताब का टाइम है, सूरज गुरूब हो रहा है। अभी एक पहाड़ी सिलसिला क्रॉस करके हम अभी जा रहे हैं दूसरे पहाड़ी सिलसिले की जानिब। तो अभी कुछ ऊंचाई तो हमने मार ली और अभी मज़ीद आगे की तरफ सफ़र जारी रखते हैं। इस वक्त दोबारा हमारा सफ़र जारी है तकिया शेखा और इस वक्त हम ऊंचाई की तरफ जा रहे हैं दूसरे बड़े पहाड़ी सिलसिले की जानिब। ये है दोस्तों ऊंचाई का नज़ारा। इस पॉइंट पे हम पहुंच गए। काफ़ी नीचे से आ रहे हैं और सीधी चढ़ाई ऊपर की जानिब। तो अभी शाम ढल चुकी है, थोड़ी बहुत रोशनी बाकी है, तो सोचा ये आखिरी शॉट यहाँ पे ले लेते हैं। एक छोटा सा पॉइंट है, यहाँ पर लोग रुक जाते हैं, सेल्फीज़ वगैरह लेते हैं। तो यहाँ पर इस वीडियो को फ़िलहाल वाइंड अप करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अभी हमारा सफ़र बाकी है। हम सुबह तकरीबन 1 बजे के करीब निकले और यहाँ तक पहुँचे। अभी शाम का टाइम है, सूरज गुरूब हो चुका है। इस वक्त 6:30 बज चुके हैं। हमारा सफ़र मज़ीद ऊपर की जानिब, आगे की जानिब जारी है। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। आप सब अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।